इसका उपयोग सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। क्लोफेनिरमाइन मैलेट एक रासायनिक संदेशवाहक हिस्टामाइन के प्रभाव को रोककर एलर्जी से जुड़ी खांसी को कम करने में मदद करता है। डेक्स्ट्रोमेथोफन हाइड्रोब्रोमाइड मस्तिष्क में कफ केंद्र की गतिविधि को कम करके खांसी से राहत देता है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। इसे मापने वाले कप से नापें और मुंह से लें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। ZX कफ सिर्फ भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। धन्यवाद।